मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूँ आपका दोस्त शोभा मैम की क्लास में चले हम सब लोग ओ की साउंड सीखने के लिए। तो चलो चलते हैं शोभा मैम की क्लास में। स्वागत है बच्चों आप सभी का। आज हम सीख रहे हैं ओ की साउंड। तो आप मेरे पीछे बोलिए। डॉग, फॉक्स, बॉक्स, पोट, गॉड, टॉप, लॉग, जॉब, फ्रॉग, स्टॉप, शॉप। अभी कुछ और। बॉग, कॉग, डॉग, फॉग, हॉग, लॉग, बॉक्स, फॉक्स, कॉप, कोट, रॉड, कॉप, मॉप, टॉप, कोट, डोर, पोट, बॉय, लॉय एंड टॉय। अब कुछ सेंटेंस। लेट्स रीड। डॉग, अ डॉग, an orange dog. This is an orange dog. A fox. Fifth is a fox. Fifth is fast. Fifth is a fast fox. A fox can run fast. Fifth can run very fast. तो कल फिर मिलेंगे हम।